आज इस वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे आप हर्ट साउंड ऑस्कल्टेशन के 5 पॉइंट को एक मिनोमिक के साथ याद कर सकते हो। मैम वो मिनोमिक क्या है जिससे हम इसको याद कर सकते हैं? एप टू मैन, APE टू मैन। एप टू मैन से आप इस 5 पॉइंट्स ऑफ हर्ट साउंड ऑस्कल्टेशन को बहुत अच्छे से याद कर सकते हो। इसको हम स्टेथोस्कोप की हेल्प से सुनते हैं। सबसे पहला पॉइंट है एओटिक, ए से एओटिक। एओटिक को हम कहाँ सुन सकते हैं? राइट साइड सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस पे सुन सकते हैं। सेकेंड हमारा पल्मोनिक है जिसे हम लेफ्ट साइड सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस पे सुन सकते हैं। ई से हमारा अब्स पॉइंट है जिसे हम थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस पे सुन सकते हैं। टी से हमारा ट्राइकस्पिड है जिसे हम 4th to 5th इंटरकोस्टल स्पेस अलोंग द लोअर एंड ऑफ द स्टर्नम पे सुन सकते हैं। और लास्ट हमारा एम से मिट्रल है जिसे हम 5th इंटरकोस्टल स्पेस अलोंग द मिड क्लेविकुलर लाइन सुन सकते हैं। तो ये एक ट्रिक है एप टू मैन जिससे हम 5 पॉइंट्स ऑफ हार्ट साउंड ऑस्कल्टेशन को सुन सकते हैं। थैंक यू।